एस एफ एक्स, कुछ इस टाइप का या फिर इस टाइप का या फिर कुछ इस टाइप का। अमेजिंग है ना? वेल, एस एफ एक्स हेल्प करता है तुम्हारे बोरिंग एंड बेसिक से वीडियो को प्रोफेशनल बनाने में। बट क्वेश्चन ये है कि एस एफ एक्स को यूज़ कैसे एंड कहाँ पे करें, एंड उससे भी बड़ी प्रॉब्लम है कॉपीराइट फ्री एस एफ एक्स डाउनलोड कैसे करें, राइट? वेल, डोंट वरी, इस वीडियो में मैं अच्छे तरीके से तुम्हें एस एफ एक्स कहाँ और कैसे यूज़ करना है फुल बेसिक टू एडवांस ट्यूटोरियल देने वाला हूँ। एंड नॉट ओनली दैट, तुम्हें बेस्ट सोर्सेज भी बताऊंगा कहाँ से तुम कॉपीराइट फ्री वाले एस एफ एक्स डाउनलोड कर सकते हो। और हाँ, अगर तुम्हें मेरा एस एफ एक्स पैक चाहिए तो नीचे कमेंट कर देना, एंड अगर 10 कमेंट्स और 50 लाइक्स हो गए इस वीडियो पे तो मैं डेफिनेटली मेरा एस एफ एक्स पैक तुम लोगों को अवेलेबल करा दूंगा, जो कि तुम्हें बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा तुम्हारे वीडियो एडिट करने में। एंड या मैं गारंटी देता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद तुम्हें और कोई भी एस एफ एक्स रिलेटेड वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं होगी। सो फर्स्ट आते हैं एडिटिंग पे। नाउ एस एफ एक्स कहाँ पे यूज़ कर सकते हो? वेल, यू कैन यूज़ एस एफ एक्स ऑन टेक्स्ट इफेक्ट्स, ट्रांजिशन, अगर कोई एलिमेंट वगैरह पॉपअप कर रहा है तो उधर यूज़ कर सकते हो, और कोई सिनेमेटिक वीडियो वगैरह बना रहे हो तो उसको रियलिस्टिक फील देने में भी यूज़ कर सकते हो। तो पहले आते हैं टेक्स्ट एनिमेशन पे। सो मैं यहाँ पे काइनमास्टर यूज़ कर रहा हूँ, तुम लोग कोई सा भी ऐप यूज़ कर सकते हो। सो पहले तुम्हें क्या देखना है? पहले तुम्हें देखना है टेक्स्ट का एनिमेशन क्या है। अगर पॉपअप हो रहा है तो पॉपअप वाला साउंड लगाओ, अगर ग्लिच हो रहा है देन ग्लिच साउंड इफेक्ट, अगर इस टाइप का कुछ राइटिंग इफेक्ट्स है तो तुम टाइप राइटिंग वाला यूज़ कर सकते हो, और हाँ, अगर टाइप राइटिंग वाला बोरिंग लग रहा है तो तुम कुछ इस टाइप का स्काईफाई वाला टाइप राइटिंग लगा सकते हो। बेसिकली जस्ट तुम्हें देखना है एनिमेशन कैसा है एंड उसके हिसाब से एस एफ एक्स लगाने हैं। नाउ इसको ऐड कैसे करें? जस्ट गो टू द लेयर, देन म्यूजिक, देन सिलेक्ट द ऑडियो एंड प्लेस करो उस एलिमेंट के नीचे। नाउ ये तो था बिल्कुल बेसिक। अब आते हैं थोड़ा सा एडवांस पे। नाउ ये वाला इफेक्ट देखो, टेक्स्ट हाईलाइट हो रहा है, राइट? पर साउंड कुछ और है, एंड वो है पेपर कट साउंड। सो नाउ इसी तरीके से तुम भी कुछ वेरिएशंस ला सकते हो एंड लोगों के दिमाग को सॉरी नाउ अब तुम्हें कुछ एडिटिंग ट्रिक्स सिखाता हूँ। पहला टिप, फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे पास बस एक ही साउंड इफेक्ट्स है तो तुम उस पर स्लोट वगैरह करके अपना खुद का कुछ अलग अलग वेरिएशंस निकाल सकते हो। उसके अलावा भी अगर तुम्हारे एडिटिंग सॉफ्टवेयर पे ऑडियो इफेक्ट्स है तो तुम उसको यूज़ करके अपने खुद के कुछ अलग अलग से वेरिएशंस निकाल सकते हो। नाउ अनदर टिप इज फॉर प्रीमियर प्रो यूजर्स। तुम्हारे पास बहुत सारे इफेक्ट्स है लाइक मल्टीबैंड कंप्रेसर, लो पास फिल्टर, हाई पास फिल्टर वगैरह वगैरह, तो उनको यूज करके भी तुम अपना बहुत सारा वेरिएशंस निकाल सकते हो। नाउ नेक्स्ट टिप इज लेयरिंग। नाउ इस सीन को देखो, तो इसमें मैंने लेयरिंग की है। तो लेयरिंग किस तरीके से करना है? तुम्हें सीन को देखना है एंड उसके हिसाब से अलग अलग साउंड इफेक्ट्स लगाने हैं। जैसे कि इस सीन में मैंने यूज़ करा है हवा का साउंड इफेक्ट, फिर कुछ और टाइप का है, तुम देख लेना, मैं स्क्रीन पे नाम लिख दूंगा। ना इसी तरीके से तुम्हें कुछ अपना क्रिएटिवनेस दिखाना है। ओके, सो यहाँ तक अगर वीडियो देख रहे हो तो ठोक लीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। नाउ अब आते हैं बेस्ट सोर्सेज पे जहाँ से तुम एस एफ एक्स डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिल्कुल कॉपीराइट फ्री। सो पहला है यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। छोटू सा है पर सेफ भी, ना ही एट्रीब्यूशन देने की जरूरत है और ना ही कॉपीराइट खाने का दिक्कत। पर प्रॉब्लम बस यही है कि छोटू सा है। सो थोड़ा दिमाग एंड क्रिएटिविटी लगाओ एंड इन बेसिक से साउंड के ही तुम बहुत सारे वेरिएशंस निकाल सकते हो। नेक्स्ट, पेक्सेल्स एंड पिक्साबे, एंड यहाँ पे तुम लोगों को बहुत सारे एस एफ एक्स मिल जाएंगे। और हाँ, यहाँ पे ये लोग बोलते ज़रूर है एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन फिर भी एट्रीब्यूशन दे देना क्योंकि प्रोवाइड करने वाला भी इंसान ही है, कब पलट जाए पता नहीं। नेक्स्ट है यूट्यूब। यस, बस यहाँ पे किसी भी एस एफ एक्स का सर्च करो एंड बाद में लगा दो रॉयल्टी फ्री, तुम्हें बहुत सारे एस एफ एक्स मिल जाएंगे। एंड हाँ, डिस्क्रिप्शन देख लेना एट्रीब्यूशन मांग रहा है कि नहीं। बाकी मैं तो बोलता हूँ एट्रीब्यूशन दे ही दो, क्योंकि बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का। पर एक बात का ध्यान जरूर रखना, एस एफ एक्स ना एक सब्जी में नमक की तरह होता है, अगर स्वाद अनुसार हुआ तो मज़ा ही आ जाता है, और अगर ज़्यादा हो गया तो